तो स्वागत है आपका प्रिंस आयुर्वेद में। आज मैं बात करने वाला हूँ कासा अमृत सिरप के बारे में। ये कासा अमृत हर्बल कफ सिरप है। ये 2 फॉर्मेट में आती हैं, एक शुगर फ्री और एक नॉन शुगर फ्री। और ये आपका पुराने से पुराना खांसी, दमा, सर्दी जुकाम, नज़ला या खांसी की वजह से जो गले में दर्द होता है या गड़नपन होता है, उसमें ये बहुत अच्छा काम करता है। इसमें कुछ चुनिंदा जड़ी बूटी पड़ी हुई हैं, जैसे सोम, तुलसी, अड़ुलसा, नौसादर, कंटकारी और गोजी वादी, मुलेठी, पीपल, अपामार्ग क्षार, वच, काली मिर्च जैसे जड़ी बूटी इसमें पड़े हुए हैं। और इसको लेने का तरीका, अगर आपको बहुत ज़्यादा ही खांसी आ रहा है या बहुत पुराना है, तो आप आधे कप गर्म पानी में इसको 3 ढक्कन डाल के चाय की तरह पीजिए। चाय की तरह चुस्की लेते हुए इसको सिप सिप करके पीजिए, या तो फिर आप 2 ढक्कन पीजिए और 10 मिनट के गैप के बाद ही आप गुनगुना पानी लीजिए। आशा करता हूँ हमारी जानकारी आपको अच्छी लगे और आप हमारे साथ बने रहें। थैंक यू।